आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। रोड स्थित चामुंडा माता मंदिर में नवरात्रा के 10वें दिन विशाल भंडारे का आयोजन किया गया। अजमेर के फायर सागर रोड स्थित बोराज गांव की पहाड़ी पर विराजमान चामुंडा माता मंदिर लाखों लोगों की आस्था का एक विशेष केंद्र है। प्रति वर्ष नवरात्रि के 9 दिनों तक माता की विशेष आराधना एवं पूजा इस प्राचीन मंदिर में की जाती है। प्रतिवर्ष 9 नवरात्रों के बाद 10वें दिन रात्रि 9 बजे से प्रातः 4 बजे तक हवन यज्ञ का आयोजन किया जाता है। यज्ञ के बाद सुबह 4 बजे मंगला आरती भी की जाती है और 9 बजे माता का विशेष श्रृंगार कर महारात्रि का आयोजन किया जाता है। इसके बाद प्रतिवर्ष 10वें दिन आम भंडारे का आयोजन किया जाता है। सर बताइए कौन सी जगह है, किस तरह बताओ? जय माता दी भैया। पहले तो ये चामुंडा माता बोराज मंदिर फायसागर रोड अजमेर पे स्थित है और यहाँ आज 10वें के दिन भंडारे का आयोजन चल रहा है। 9 दिन के नवरात्रे समापन के बाद में शाम को 9 बजे से सुबह 4 बजे तक हवन हुआ था, जिसको यज्ञ भी बोलते हैं, वो हुआ था। उसके बाद में मंगला आरती करके और सुबह 9 बजे की आरती, बड़ी आरती होती है आज के दिन, वो पूरी करके उसके साथ ही भंडारे का भोग लगाया। और ये भंडारा मंदिर कमेटी की ओर से किया जाता है, जिसमें आम श्रद्धालु जितने भी भक्त हैं सबको बिठा के भोजन परोसा जाता है। लॉकडाउन के बाद तो खूब पब्लिक आई है और शायद माता जी ने बहुत बढ़िया करवाया, बहुत बढ़िया पब्लिक आई अब तो। वो 9 दिन तक धागा जो बांधते हैं उसको लच्छा भी बोलते हैं हम यहाँ। वो 9 दिन तक उसकी विशेष पूजा होती है। उसके बाद में आज के दिन से बांधना चालू करते हैं उसको। पूरे दिन भंडारा सुबह 9 बजे से शाम को 8 बजे तक चलेगा। शाम की आरती होगी सूर्यास्त की, तब तक ये भंडारा चलेगा। ये चामुंडा माता मंदिर बोराज फायसागर रोड अजमेर। मेरा नाम बीरम सिंह रावत, कमेटी सदस्य। शव मिलने से फैली सनसनी। गंज थाना पुलिस मौके पर पहुंची। शव की शिनाख्त की गई। जगदीश नामक युवक छोटी नागफनी का रहने वाला था। गंज थाने में एएसआई प्रेम सिंह ने बताया कि 11 अप्रैल को छोटी नागफनी की रहने वाली नोरती देवी ने थाने पर अपने बेटे जगदीश के लापता होने की शिकायत दर्ज करवाई। उसके बाद मंगलवार सुबह ऋषि घाटी शमशान घाट के पास झाड़ियों में लाश मिलने से सूचना मिली। मामले की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और मौका मुआयना किया। बॉडी की शिनाख्त के लिए महिला नोरती देवी को बुलाया गया, जिसने अपने पुत्र जगदीश के रूप में युवक की पहचान की। पुलिस ने घटना स्थल का मौका मुआयना करने के बाद शव को जेएलएन अस्पताल के मोर्चरी में पोस्टमार्टम के लिए रखवाया। पुलिस के अनुसार मृतक जगदीश के परिजनों ने बताया कि वह घर से लापता था। 11 अप्रैल को उसकी गुमशुदगी की शिकायत भी इस थाने में दर्ज करवाई गई। क्या सूचना मिली थी और कौन है? ये जो है नोरती देवी ने एक दिन 8 तारीख को सूचना, 8 तारीख क्या कल 11 तारीख को जो सूचना दी थी कि भाई मेरा बच्चा है जगदीश नाम का, और नशे का थोड़ा आदी भी है और मानसिक रूप से भी थोड़ा परेशान है। तो उसके कल जो है रिपोर्ट के ऊपर गुमशुदगी दर्ज कर ली। उसके बाद में अभी आज सुबह सूचना मिली कि भाई कि एक बॉडी मिली है अपने शमशान घाट के पास में। तो वहाँ से जो है देखा तो उसके मदर को बुलाया, माता जी को बुलाने के बाद में पहचान करवाई कि भाई हाँ वही हमारा बच्चा जगदीश है। ये जगदीश क्या करता था और कहाँ का रहने वाला है? ये नागफनी का रहने वाला है, छोटी नागफनी का, लक्ष्मी मोहल्ला का। जी। और करता तो क्या घर पे ज़्यादातर ऐसे ही रहता था और इसकी माता जी वगैरह वो काम काज इसके में घर वालों ने किसी तरह का शक शुबा जताया? नहीं, अभी तक किसी ने कोई शक शुबा नहीं जताया। और घर वाले जो है बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए रखे? हाँ FSL वगैरह तो जो है वो तो पोस्टमार्टम कराया जाएगा अभी। ठीक है। आपका परिचय? मेरा नाम प्रेम सिंह है सर। अजमेर में सोमवार की रात गणगौर महोत्सव के तहत राठौड़ बाबा और गणगौर की सवारी पारंपरिक रूप से राजशाही ठाट बाट के बीच निकाली गई। अजमेर में सोमवार की रात गणगौर महोत्सव के तहत राठौड़ बाबा और गणगौर की सवारी पारंपरिक रूप से राजशाही ठाट बाट के बीच निकाली गई।
ने आज बजट घोषणा के तहत श्रम विभाग की योजनाओं के क्रियान्वित को लेकर संभाग के आला अधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंस में बात की। मुख्यमंत्री बजट घोषणा के तहत श्रम विभाग में निर्माण श्रमिकों के आवेदन और इस दिशा में जारी कार्यों की समीक्षा के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की गई। संभागीय आयुक्त सहित जिले के आला अधिकारियों को आयोजित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में मुख्यमंत्री के निर्देश पर आवेदन प्राप्त। नो सर, वी अंडरस्टैंड कि सीटिंग करनी जरूरी है सर, हम करेंगे और बीच में और कोई इश्यूज आएंगे तो आपसे भी इन टच। राइट, थैंक यू। मैं ये भी रिक्वेस्ट ये भी डायरेक्शन इशू किए थे, इफ यू वांट अगर आपके स्वीट पिन पर है, आपके कन्वीनियंस पर है कि जो रजिस्टर्ड सोसाइटी ये हैं ट्रेड यूनियंस सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गाँव में या कहीं और है तो उनको भी आप सहयोग ले सकते, क्योंकि उनके तो रोजाना काम में ये रहते हैं भाई रजिस्ट्रेशन कराने उनके पास जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, तो कोई जरूरत हो तो आप यूज कर। माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा श्रम विभाग के संबंध में जो बजट घोषणा की है, जिसमें निर्माण श्रमिकों के जो आवेदन पहले से आए हुए हैं विभाग के पास, उनका भौतिक सत्यापन टीम गठन करके करवाया जाना है। उसके संबंध में आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से समीक्षा हुई थी और इसमें अजमेर ज़िले में सभी ब्लॉक्स में और सभी नगर निकायों में टीम गठन करके और उनका प्रशिक्षण करवाया जा चुका है और सर्वे का कार्य अभी चल रहा है। अप्रैल महीने में इस सर्वे के कार्य को पूरा कर लिया जाएगा। के तहत दुष्कर्म के मामले में आरोपी को दोषी मानते हुए आजीवन कारावास 20,000 से दंडित किया। अजमेर की पॉक्सो कोर्ट में 12 वर्षीय नाबालिग के साथ दुष्कर्म के मामले में सजा सुनाई। न्यायालय में आरोपी को दोषी मानते हुए आजीवन कारावास और 20,000 के आर्थिक दंड से दंडित किया। क्या मामला है और कब का है? 31/3/2020 को आरोपी ने नाबालिग 12 साल की बच्ची को अपने घर ले जाकर उसके साथ कुकर्म किया, जिसका पुलिस वालों ने सक्षम न्यायालय में चालान प्रस्तुत किया। उस मामले में आज न्यायालय ने अपना फैसला सुनाया है। फैसले में आरोपी को अंतिम सांस तक जेल में रहने के दंडादेश पारित किए हैं और उसको पॉक्सो अधिनियम की धारा 5/6 का दोषी माना है, 342 का आईपीसी का दोषी माना है, 506 आईपीसी का दोषी माना है और कठोर सजा अंतिम सांस तक जेल में रहने की सजा पारित की है। कितने गवाह, कितने दस्तावेज? इसमें अभियोजन की ओर से 10 गवाह पेश किए और 17 दस्तावेज प्रदर्शित करवाए। कौन से थाने का मामला है ये? ये ब्यावर शहर का मामला है। कब का मामला था ये? 31/3/2020 की घटना, 2020 का मामला है। न्यायालय की ओर से कोई टिप्पणी? न्यायालय से ओर की जो टिप्पणी है वो मैं फैसले को पूरा पढ़ने के बाद ही बता पाऊंगा। मैंने फैसला पूरा अध्ययन किया नहीं है। आपका नाम? अशरफ बुलंद। टावर का विरोध, पहाड़गंज क्षेत्र वासियों ने पार्षद के खिलाफ जिला कलेक्टर को दी शिकायत। स्थित जटिया कॉलोनी इलाके में रहने वाले लोगों ने कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन करते हुए स्थानीय पार्षद के खिलाफ गंभीर आरोप लगाए कि जिला कलेक्ट्रेट पहुंचे। बासलपति होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ, बासलपति होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। महावीर जयंती के अवसर पर दिगंबर जैन महिला समिति की ओर से महावीर जन्मोत्सव छतरी योजना में मनाया। श्री दिगंबर जैन महिला महासमिति युवा शाखा की ओर से महावीर जयंती से पूर्व आयोजित कार्यक्रम के तहत आज महावीर जन्मोत्सव का आयोजन हर्षोल्लास और धूमधाम से किया गया। प्रोग्राम होता है सपना का, फटाफट कह रहा हूँ।
के तत्वाधान में आज आनंद नगर इकाई की कला बज्जी द्वारा ये महावीर जन्मोत्सव आज पिछले 25 सालों से मनाया जा रहा है। ये पूर्णमती माता जी के आशीर्वाद से इन्होंने सन 2006 में इस कार्यक्रम को मनाने का बीड़ा उठाया था। ऐसे कहा जाता है कि अपने बच्चों का जन्म सभी मनाते हैं, लेकिन कला जी ने पिछले 25 साल से और ये हम सभी के सहयोग से ये महावीर जन्मोत्सव मना रही है। इसके अंदर सभी हर्षोल्लास से महावीर के भजनों पर भक्ति करते हैं और पालना झुलाने का कार्यक्रम होता है। माता सिद्धार्थ और माता त्रिशला और राजा सिद्धार्थ की भूमिका हमेशा कोई न कोई निभाता है। इस बार माता त्रिशला की भूमिका पूजा सेठी ने व राजा सिद्धार्थ की भूमिका तृप्ति जैन ने निभाई है। और सभी ने अपने अपने स्तर पर बहुत ही महावीर भगवान की भक्ति की है और आगे भी ये इस तरह से कार्यक्रम हमेशा करते रहेंगे, ऐसा पूरी महासमिति की तरफ से हम आश्वासन देते हैं। मैं मधु पाटनी, युवा महिला संभाग अध्यक्ष। ये कार्यक्रम हमारे तातेर छतरी वैशाली नगर में किया गया है। से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।